الحمد لله القادر الجبار والصلاة والسلام على رسول الله المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار إلى يوم القرار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال تعالى يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى صدق اللہ العلی العظیم. معزز و مکرم سامعین کرام اور بزرگان دین، ربیع الاول کا مہینہ شروع ہو چکا ہے. اسی مہینے میں رحمت عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی، جن کی آمد کے لیے انبیاء کرام نے اپنے اپنے زمانے کے اندر اپنے امتوں کو نصیحتیں کی، اور خود اللہ رب العزت نے جب عالم ارواح کے اندر انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیم کی روحوں کو جمع فرمایا تھا، تو اس وقت انبیاء کرام کی روحوں سے یہ عہد و پیمان لیا گیا تھا کہ میں اپنے ایک رسول کو بھیجوں گا. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَّا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ، تمہیں اس کی تصدیق کرنا ہوگی. وہ رسول عالم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مطہر ہی ہے. ہم خوش قسمت ہیں کہ ایسا رسول جن کا امتی بننے کے لیے وقت کے انبیاء نے بھی تمنا کی ہمیں ملا، جن کی تعلیمات دوسرے نبیوں کی تعلیمات سے فائز و فائق رہی، جن کو جو کتاب دی گئی وہ دوسری کتابوں سے فائق رہی. انبیاء تو بہت سارے آئے، لیکن ہمارے نبی کو سید الانبیاء بنایا گیا، ہمارے نبی کو امام الانبیاء بنایا گیا. کتابیں اور اوراق بہت سارے نبیوں کو دی گئی، لیکن سب سے اہم کتاب ہمیں ملی، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی. تو غرض نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بن جانا یہ ہمارے لیے باعث خوش قسمتی ہے، ہمارے لیے باعث فخر ہے. مومن کے لیے سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی تسلیم کر کے زندگی جیے، ان کے احکامات کو مان کر زندگی جیے، ان کے حکموں کی پابندی اور جن کاموں سے انہوں نے روکا ہے ان کاموں سے رک کر زندگی گزارے، تو یہ اس کے لیے ایسی خوش قسمتی ہوگی کہ کبھی بھی ایسی خوش قسمتی کسی کے لیے نہیں ہو سکتی. مَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوا وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، کہ جو کچھ تم کو رسول دے دے تم اس کو اخذ کرو، اس کو لے لو. جن کاموں کا کرنے کا حکم دے ان کاموں کو اختیار کرو، اور جن چیزوں سے رسول تم کو روک دے ان کاموں سے باز آ جاؤ. نبی پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ولادت جب ہوئی تھی، اس وقت عرب ایسا ملک ہے جہاں کوئی حکمراں حکمرانی کرنے کی تمنا نہیں کرتا، جہاں کوئی بادشاہ اپنی بادشاہی کرنے کے لیے تسلیم نہیں کرتا تھا، کوئی وہاں پر اقتدار کا طالب نہیں تھا. ہر ایک یہی چاہتا تھا کہ یہ ایسا ناہنجار ملک ہے، ایسے بدماش لوگ یہاں پر بستے ہیں جن کے اوپر حکمرانی کرنا ہمارے بس کی بات نہیں، جن کے اوپر شہنشاہی کرنا ہمارے بس کی بات نہیں. اب ذرا تصور تو کرو کیسا ملک ہو. ہر قسم کے گناہ جس ملکوں کے اندر پائے جاتے تھے وہ عرب کا ملک. ولادت سے لے کر قبر تک کے ہر ایک گناہوں کے اندر ملوث تھا،
बहुत कम ऐसे लोग थे जो इब्राहिमी ज़िंदगी के ऊपर जी रहे थे और ज़िंदगी गुजार रहे थे, वरना अक्सर गुनाह और फिस्क व फुजूर के अंदर ज़िंदगियाँ गुजार रहे थे। ऐसे माहौल के अंदर नबी पाक अलैहिस्सलात व तस्लीम को मबऊस किया गया था ताकि जो मुआशरा जहन्नम के दहाने के ऊपर पहुंच चुका था, कुंतुम अला शफा हुफरतिन मिनन्नार का मिस्ताक बन चुका था, उनको जहन्नम से बचाकर जन्नत का मिस्ताक बनाए। ऐसे माहौल के अंदर नबी पाक अलैहिस्सलात व तस्लीम को भेजा गया। बुराइयों का खातिमा आपका मिशन था, लोगों का अल्लाह रब्बुल इज्जत से ताल्लुक करना ये आपका मिशन था, और आपने उस मिशन के अंदर कामयाबी हासिल करते हुए रहे। वो मुआशरा जिसके बारे में कहा जाता था कि शराब जिनकी गुठलियों के अंदर है हर चीज़ छोड़ सकते हैं, हर चीज़ छोड़ सकते हैं, माँ को माँ कहना छोड़ देंगे, बाप को बाप कहना छोड़ देंगे, औलाद को औलाद कहना छोड़ देंगे, माल और जायदाद को तर्क कर देंगे, लेकिन शराब को कभी भी नहीं छोड़ेंगे। ऐसा माशरा, शराब जिनके रगो पे के अंदर था, लेकिन नबी पाक अलैहिस्सलात व तस्लीम के रसालत बुराइयों के खात्मे के लिए हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी देख रहे थे कि पूरा मुआशरा शराब के अंदर मदहोश हुआ करता है, शराब के अंदर मस्त है, शराब के अंदर डूबा हुआ है। लेकिन चूंकि अभी हुक्म खुदावंदी नाजिल नहीं हुआ था, शराब की हुरमत आई नहीं थी, आप खामोश रहते। लेकिन उस ज़माने के अंदर भी बाज़ अशखास ऐसे थे जो बुराइयों से दूर रहते थे, सीरत इब्राहिमी के ऊपर ज़िंदगी गुजारते थे, गुनाहों से अपने आप को बचाते थे, शराब नोशी से दूर थे, जिनाकारी और बदकारी से दूर थे। उनमें आता है नाम फारूक आज़म का, मुआज़ बिन जबल वगैरह सहाबे किराम। खुद नबी पाक अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम की तबीयत ऐसी थी कि खेल कूद में भी आपका दिल नहीं लगता था, खेल कूद से भी आप दूर रहते थे, गुनाह की बातों से, गुनाह के कामों से भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसा माहौल बना रखा था कि कभी खुदा न खास्ता। एक मरतबा नबी पाक अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम ने फरमाया कि जब मैं छोटा सा बच्चा था, उस वक्त तो एक मरतबा हम साथियों के साथ बैठे हुए थे, चंद बच्चों के साथ मैं बैठा हुआ था, तो मैंने कहा कि मैं गांव के अंदर जाता हूँ, वहाँ जाऊँगा, अगर कोई नई वाक्य, कोई नई बात, कोई नई कहानी अगर मुझे मिल गई तो मैं लाकर आपको सुनाता हूँ। छोटे से बच्चे थे, नबी पाक अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम गए मक्का के अंदर एंट्री के लिए। अंदर गए तो एक जगह शादी चल रही थी, ढोल ताशे वगैरह थे, उस ज़माने में भी ढोल वगैरह बज रहे थे, बांदियाँ गाने गा रही थी। नबी पाक अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम वहाँ पर चले गए कि ये तो कोई नई चीज़ मालूम होती है, यहाँ से मुझे कुछ बात मिल जाएगी तो मैं अपने साथियों से जाकर कह दूँ। आप वहाँ पर जाकर बैठ गए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आपके ऊपर ऊँग उतारी हुई और आप नींद के अंदर गर्कयाब हो गए। वो तमाशा ख़त्म हो गया, आप सोए रहे। जब धूप की तपिश आपके चेहरे मुबारक के ऊपर पड़ी तो आप बेदार हुए और सोचने लगे कि जिस मकसद के लिए मैं आया तो वो मकसद तो फौत हो गया, अब जाकर अपने साथियों से कह देता हूँ। वापस गए और जाकर कहा कि कल मैं फिर जाऊँगा और आपके लिए कोई नई बात लेकर आऊँगा। दूसरे दिन फिर वहीं पर पहुँचते, वही तमाशा है, ढोल बाजे है, गाने वगैरह बज रहे हैं, गाने गा रहे हैं। आप वहाँ पर बैठते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ये निज़ाम होता है, वापस ऊँग उतारी हो जाए। फिर आते हैं और आकर अपने साथियों से कहता है कि जब भी मैं कोई गुनाह की तरफ जाता हूँ ना मालूम मुझे क्या हो जाता है, मुझे कोई चीज़ ऐसी आज सामने आ जाती है जिसकी वजह से मैं उस तक नहीं पहुँच पाता। कभी बुत के करीब जाता हूँ तो कोई सफ़ेद पोश सफ़ेद कपड़े के अंदर मलबूस कोई शख्स आकर मुझे उससे रोक देता है। एक मरतबा नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब काबतुल्ला की तामीर हो रही थी, आप छोटे से बच्चे थे, हज़रत अब्बास रदी अल्लाह ताला उस वक्त तो आपके चचा थे और ईमान तो का सवाल ही पैदा नहीं होता। सारे लोग काबा की तामीर कर रहे थे, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी पत्थर उठा कर लेकर जा रहे थे, तो आप पत्थर को अपने कंधे के ऊपर रखते थे
और फिर लेकर जाते थे, तो जिसकी वजह से कांधे के ऊपर खराश आने लगी। हज़रत अब्बास ने कहा कि भतीजे आप अपने तहबंद को उतार लीजिए और कांधे के ऊपर रख लीजिए, ताकि नंगी पीठ है जिसकी वजह से पत्थर के निशान आपको लग रहे हैं, अगर कपड़ा आ जाएगा तो आपको तकलीफ़ नहीं होगी। नबी पाक अलैहिस्सलाम कम उम्र थे, आपने तहबंद उतार, तहबंद का उतारना ताकि आपके ऊपर बेहोशी तारी होगी। और उस वक्त जब नबूवत के मिल जाने के बाद आपने ये वाक़ सुनाया तो फरमाने लगे कि उस वक्त मैं मुकम्मल बरहना हुआ था, उसके बाद कभी भी मुकम्मल बरहना नहीं, मुकम्मल नंगा नहीं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे नबी को गुनाहों से बाज रखा, गुनाह की बातों से भी बाज रखा। तो आपकी विलादत ऐसे माहौल में हुई थी जहाँ हर किस्म के गुनाह थे, लेकिन आप गुनाहों से बाज रहते थे, दूर रहते थे। जब आपको नबूवत मिल गई, नबूवत मिलने के बाद जब आप हिजरत करके मदीने मुनव्वरा चले, उस वक्त तक के शराब की कोई हरमत और शराब के बारे में कोई आयत करीमा नाजिल नहीं हुई। हज़रत अबू बकर आए, मुआज़ बिन जबल आए और आकर कहने लगे कि अल्लाह के रसूल, ये शराब की वजह से लड़ाई झगड़े हो रही है, लोग अपने ही घराने वालों को मारना शुरू कर देते हैं, हर किस्म किस्म के की बिदआत रोनुमा हो रही है, लोग नमाज़ों से दूर हो रही है, आप कोई ऐसा हुक्म नाजिल कर फरमा दीजिए, आप ऐसा कोई हुक्म बता दीजिए कि लोग शराब से बाज आ जाए। अब ज़रा तसव्वुर करो कि जिनके रगो पै के अंदर शराब मुलव्वस थी, शराब रगो पै के अंदर थी, हर एक शराब नोशी का आदि था, बहुत कम अफराद बचे हुए थे, तो ऐसे लोगों को सीधा शराब से रोक देना उनके ऊपर जुल्म हो जाता, कोई नहीं रुकता। कोई पूड़ी खाता हो उसको डायरेक्ट कहा कह दिया जाए कि कल से आप जो रोज़ाना की दो तीन विमल की पैकेट खा जाते, एक भी नहीं खाना, एक से दो दिन वो बर्दाश्त नहीं कर पाए। हाँ, आहिस्ता आहिस्ता छोड़ी जा सकती है, बुराइयाँ आहिस्ता आहिस्ता छोड़ी जा सकती है, बहुत कम अफराद ऐसे होते हैं जो बुराइयों को यक लख्त छोड़ देते, एक ही बार में छोड़ देते, वरना अक्सर की आदत ये होती है कि एक साथ बुराइयों को छोड़ नहीं सकता, बीमारी आ जाएगी, क्योंकि आदत थी वो आदत बदल गई। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी शराब को धीरे धीरे हराम किया, एक साथ हराम नहीं करना। पहले कहा गया यस अलूना का अनिल खमरी वल मैसी, कि वो लोग आपसे शराब के बारे में और जुए के बारे में पूछते हैं, फी हिमा इस्मुन कबीर व मनाफिउल लिन्नास, आप उनसे कह दीजिए कि इनके अंदर गुनाह है, शराब पीने के अंदर गुनाह है और गुनाह ज़्यादा है और इसके अंदर कुछ फ़ायदे भी हैं, शराब के अंदर कुछ ज़ाहिरी फ़ायदे भी है, लेकिन याद रखना वह इस्महुमा अकबर मिन नफ़ीहिमा, उनके नफ़े से बढ़कर उसके गुनाह हैं, उसके गुनाह बड़े हुए। ज़ाहिरी फ़ायदे तो हम भी देखते हैं कि नशा पीकर इंसान अपने दिल को सुकून देता है, नशा पीने के बाद उसके अंदर एक चुस्ती सी पैदा हो जाती है, एक हैजान सा पैदा हो जाता है, नशा करने के बाद इंसान ये समझता है कि मैंने अपने गम को दूर कर दिया, ये सब ज़ाहिरी फ़ायदे, लेकिन जो इसके नुकसानात हैं वो इसके फ़ायदे के ऊपर हावी हैं। तो पहली आयत करीमा जो शराब के बारे में नाजिल हुई, उसके अंदर यही कहा गया कि इसके गुनाह ज़्यादा। इस आयत करीमा को देखकर बाद सहाबा किराम शराब पीने से रुक गए, वो लोग जो नबी को नबी तस्लीम कर चुके थे, अल्लाह की वहदानियत का इकरार कर चुके थे, शराब नोशी से बच गए। लेकिन अभी भी चूँकि हुरमत ज़ाहिरी तौर पर आई नहीं थी, तो सहाबे किराम शराब के अंदर मुलव्वस थे अक्सर साहब। बाज़ वाक़यात भी ऐसे हुए, एक मरतबा हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रदी अल्लाह ताला अन्हु ने दावत दी, सहाबे किराम तशरीफ़ लाए, दावत के बाद शराब नोशी का दौर चला, शराब का दौर चला, सहाबे किराम ने शराब पीने के बाद नमाज का वक्त हो गया, एक सहाबी को इमामत के लिए आगे बढ़ा, उन्होंने नमाज के अंदर कुल या अय्युहल काफिरून सूरत तिलावत फरमाई और उस सूरत के अंदर उन्होंने ऐसे गलती कर दी जिससे शिर्क लाजिम आ जाता, ला आबुदु मा ताबुदून,
कि हम उन बुतों की इबादत नहीं करते जिनकी मुशरिकीन इबादत करते। तो उन्होंने पढ़ दिया आबुदु मा ताबुदुन, कि हम उन बुतों की इबादत करते जिसकी तुम बुत जिनकी तुम पूजा करते हो, जिनकी तुम परस्तिश करते हो। वाकया होने को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये वाकया पहुंचा कि शराब के पीने के बाद ये वाकया रोनुमा हुआ। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आयत करीमा नाजिल फरमाई ला तक़रबु सला व अंतुम सुकारा, कि शराब पीने के फौरन बाद नमाज मत पढ़ो। नमाज का वक्त हो उससे पहले शराब नहीं पीनी, और नमाज का वक्त नहीं है तो शराब पी सकते हो, उसकी इजाज़त है। सहाबे किराम नमाज के औकात नमाज से पहले शराब पीने से बाज आ गए, रुक गए। अय्याम गुजरते रहे, अदवार बदलते रहे। एक मरतबा हज़रत इत्बान बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने सहाबे किराम की दावत, उस वक्त आम माहौल था दावत के बाद, जिस तरह आजकल ठंडे का रिवाज चल पड़ा है उस ज़माने के अंदर शराब का रिवाज था, माहौल था। इत्बान बिन मालिक ने शराब खाने के बाद शराब चलाई, सहाबा किराम ने शराब पी, हज़रत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी मौजूद थे, उन्होंने भी शराब शराब पीने के बाद, क्योंकि अरबों की आदत थी अशआर बहुत कहा करते थे, अरबी अशआर बहुत कहा करते थे। किसी को जवाब देना हो तो अरबी अशआर के अंदर, किसी की बुराई करना हो अरबी अशआर के अंदर, किसी की तारीफ करना हो तो अरबी अशआर के ढेर कर देते। हज़रत साद बिन अबी वक्कास दावत के बाद फारिग हुए, शराब वगैरह पी लिए। उसके बाद अंसार मदीना, मदीना के जो अंसार थे, मदीना के जो मुसलमान हिजरत करके आए थे, उनकी बुराई बयान की। एक नौजवान साहबी भी वहाँ पर अंसारी थे, उन्होंने जब अपनी बुराई सुनी तो ऊँट के जबड़े की हड्डी वहाँ पर पड़ी हुई थी, उस अंसारी साहबी ने वो हड्डी उठाई और हज़रत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सर के ऊपर, सर में से खून जारी हो गए। हज़रत साद पहुँचे दरबार रिसालत के अंदर कि आपके साथ जो लोग हिजरत करके आए थे उन्होंने मेरे साथ ऐसा मामला कर दिया। नबी पाक अलैहिस्सलात व तस्लीम ने वाकई की तफ्तीश की तो नतीजा यही निकला कि शराब नोशी हुई, उसकी वजह से ये सारे वबाएँ और मुसीबतें आई। तो उस वक्त आपने अल्लाह के दरबार के अंदर दुआ की, अल्लाहुम्मा बय्यिन लना फिल खमरी बयानन शाफिया, के अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ की कि हमारे लिए शराब के बारे में एक अच्छा बयान और अच्छी वजाहत जाहिर कर दे। आयत करीमा नाजिल हुई, हुर्रिमत अलैकुम अल-मैतत वद्दम वलहमुल खिंजीर, यह आयत करीमा। और इसी तरह इन्नमल खमरु वल-मैसिर वल-अंसाब वल-अज़लाम रिजसुम मिन अमलिश शैतान, के शराब नोशी और दीगर चीज़ें और भी बयान की गई, ये सारे शयातीन के काम है, तुमको इनसे परहेज़ करना है। अब शराब को मुकम्मल तौर पर हराम कर दिया गया। अब जो सहाबा किराम मजलिस के अंदर मौजूद थे उनके सामने तो शराब की हुर्मत आ गई। उसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुनादी को, एक ऐलान करने वाले को मदीना की गलियों में चलाया और कहा कि जाकर ऐलान कर दो कि शराब को हराम कर दिया गया, जिसके पास जितनी शराब हो वो अपनी शराब को या तो फुला जगह जमा कर दे या अपनी शराब को बहा दे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाहु अन्हुमा कहते हैं कि उस वक्त लोग शराब को जमा किया करते थे, जिसके पास जितनी पुरानी शराब होती थी वो उतना ही बड़ा मालदार कहा जाता था। जिसके पास जितनी पुरानी शराब होती थी उसको मुआशरे के अंदर उतनी ही फ़ख्र व मुबाहत की निगाहों से देखा जाता था, उसकी इज्जत की जाती थी। जब यह आयत करीमा और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुनादी ऐलान करते हुए जा रहा था तो सहाबे किराम नबी के ऐसे आशिक थे कि जैसे ही कान के अंदर आवाज़ पड़ी, हज़रत इमाम उमर रदी अल्लाहु अन्हुमा कहते हैं कि बाद सहाबे किराम के होठों तक शराब पहुँची हुई थी, जाम का गया पियाला उनके होठों तक पहुंचा हुआ था। जैसे ही आयत करीमा और मुनादी की आवाज़ कानों में पहुंची उसी वक्त शराब को फेंक दी। सहाबे किराम कहते हैं कि इतनी शराब बहाई गई जिस तरह जब बारिश होती है और बारिश की रौ और बारिश की लहर जब दौड़ती है और तूफान आता है और तूफान की लहर दौड़ती है
तो इसी तरह मदीना के अंदर शराब की लहरें दौड़ रही, नहर से भी बह रही थी, इतनी शराब बहाई गई। हर एक सहाबी जिनके पास जितनी भी शराब मौजूद थी, हर एक ने शराब, और उस वक्त चूँकि अब हुरमत सख्त आ चुकी थी, नबी पाक अलैहि सलातु व तस्लीम का फरमान जारी हुआ कि शराब ये उम्मुल खबाइस से तमाम बुराइयों की जड़ शराब है, इसलिए शराब को अपने शराब से अपने आप को बचाना है। नीज शराब को निचोड़ने वाला, अगर अंगूर की शराब बनाई जा रही है तो अंगूर को जो शख्स निचोड़ रहा है उसको भी अगर पता चल जाए कि मेरा ये निचोड़ा हुआ अंगूर इसकी शराब बनाई जाएगी, तो उस निचोड़ने वालों को भी गुना और शराब बेचने वालों को भी गुना, शराब को जो लेकर जा रहा है उसको भी गुना मिलेगा, और जो शराब पी रहा है उसको भी गुना, शराब पिलाने वालों को भी गुना, शराब उठाने वालों को भी गुना। गर्ज नबी पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने हदीस मुबारक बयान की जिसके अंदर वो लोग जो शराब की किसी न किसी तरह मदद कर सकते हैं उन तमाम के लिए वही गुनाह को लाजिम किया गया जो शराब पीने वाले के ऊपर लाजिम किया गया। 10 आदमियों के बारे में ये लानत है। सहाबे किराम ने शराब से अपने आप को बाज रखा। बहुत सारे सहाबी वो थे, एक सहाबी के बारे में आता है कि वो उस वक्त मुल्क शाम गए हुए थे शराब लाने के लिए, अपने पूरी जमा पूंजी की, अपनी पूरी अपनी तनख्वाह वगैरह जितनी भी पेमेंट थी, जिनकी जितनी भी उनके पास बैंक का बैलेंस था, सारा लेकर गए थे मुल्क शाम से शराब लाने। शराब लेकर आ रहे थे, आपको पता चला कि शराब की हुरमत नाजिल हो चुकी है, तो फौरन गए और पहाड़ के ऊपर अपनी पूरी शराब रख दी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे और जाकर कहा कि अल्लाह के रसूल, मैं तो अपनी पूरी जमा पूंजी लेकर गया था कि शराब के अंदर कीमतें ज़्यादा मिलती है, और मैं मुल्क के शाम गया था वहाँ से शराब लेकर आया हूँ, पहाड़ के ऊपर रखी हुई है, लेकिन मेरे कानों के अंदर ये आवाज़ आई है कि आपने शराब की हुरमत जाहिर फरमा दी, आपने शराब को उम्मत के ऊपर हराम कर दिया है, क्या ये सही है? नबी पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने कहा कि हाँ ये सही है। फौरन वो साहबी उस मजलिस से उठे और जाकर अपनी पूरी शराब वहीं पर बहा। ज़रा सोचो तो हम भी उसी नबी के नाम लेवाए, सहाबा भी उसी नबी के नाम लेवा थे, वो तो इब्तदाई मुसलमान थे, हम तो पैदाइशी मुसलमान, वो तो नौ मुस्लिम थे, हम तो पैदाइशी मुसलमान हैं, हम तो इब्तदाई से नबी के रिसालत को तस्लीम करते हैं, उन्होंने तो इंतहा के अंदर जाकर नबी की रिसालत को तस्लीम किया। लेकिन कैसा इश्क था कि नबी का एक फरमान सामने आ गया तो वो बुराई जो पैदाइशी जो फितरतन उनके अंदर दाखिल हो चुकी थी उन्होंने उस बुराई को भी छोड़ दिया। और हमारे पास तो पैदाइश से शराब नोशी के आदि नहीं थे, लेकिन आज हमारे शहर अजीज़ मालेगाँव का ये माहौल बनता हुआ जा रहा है कि नौजवान अपने आप को शराब के अंदर नशे के अंदर मस्त करते हुए जा रहे हैं। जिस नबी की विलादत इसलिए हुई थी कि वो शराबियों को शराब से रोके, जिनाकारियों को जिना से रोके, अपने आप को तह तह करने वालों, अपने आप को खुदकुशी के अंदर मुब्तला करने वालों को खुदकुशी से रोके। आज नबी पाक अलैहिस्सलाम को गुजरे हुए ज़माना हो गया, उनके तमाम अहादीस हमारे सामने है, कुरान हमारे पास मौजूद है, आपकी सुन्नतें हमारे पास हैं, आपकी सीरत आपकी सूरत हमारे पास मौजूद है, कोई नबी का उम्मती आज ऐसा मौजूद नहीं, चाहे ईसाई को ले लिया जाए या यहूदी को ले लिया जाए, कोई भी ऐसा उम्मती नहीं मिलेगा जिसके पास उसके नबी की सीरत और सूरत मौजूद। सिर्फ उम्मत मुस्लिमा ही है, मुसलमान ही वो कौम है जिनके पास नबी की सीरत भी मौजूद है, नबी की सूरत भी मौजूद है, नबी की तालीम भी हूबहू मौजूद है, नबी के ऊपर नाजिल होने वाली किताब भी हूबहू मौजूद है, लेकिन अमल के अंदर पीछे होते हुए जा रहे हैं। क्या बात है, क्या आज हमारे नौजवान नशा करने वाली चीज़ों को इस्तेमाल कर रहे हैं? कुत्ता गोली मासूम मासूम बच्चे जो अभी बालिग नहीं हुए, कुत्ता गोली मेडिकल से लेकर खा रही,
बहुत सारे ऐसे वाकयात हैं कि नौजवान अच्छे दाढ़ी रखने वाले ठंडा लेकर पहुँचते पहाड़ों के ऊपर, मालेगांव के बाहर पहुँचते और साथ में शराब की भी बोतलें होती है, शराब पीते हैं उसके बाद ठंडे की बोतल लगाते हैं। कहाँ जा रहा है हमारा माशरा? बहुत ज़रूरत है कि हमें उम्मुल खबाइस से रोकने की, जिनाकारी से एक किस्म के गुनाह वजूद में आएगी कि नस्ल कशी हो जाएगी, नस्ल को रोक दिया जाएगा। अगर कोई आदमी चोरी करता है तो उसके अंदर कमीनगी और खसीसपन पैदा होता है। कोई आदमी किसी को कत्ल करता है तो उसका दिल मुर्दा हो जाता है। लेकिन शराब नोशी ऐसा गुनाह है जिसके अंदर हर किस्म के गुनाह मौजूद है। शराब पीने के बाद इंसान की अक्ल माफ हो जाती है, इंसान की अक्ल माफ हो जाती है, फिर वो ऐसे किस्म की चीज़ें कर बैठता है कि होश आने के बाद वो खुद के ऊपर शर्मिंदा होता है। बाज अपने राजों को फाश कर देते हैं, नशा कर लेते हैं, कुछ पता नहीं चलता, साथियों के सामने अपने राजों को फाश कर देते हैं, होश आने के बाद अपने ऊपर अफसोस। नशा पीने के जो ज़ाहिरी फ़वाइद है कि नशा पीने से चुस्ती आती है तो बज़ाहिर हमें ऐसा लगता है, लेकिन हकीकत यह है, किसी भी तबीब से पूछ लीजिए, किसी भी डॉक्टर से पूछ लीजिए कि इसका इंतहा क्या होगा, वो यही कहेगा कि उस वक्त नशा जब लगाया जाता है, नशा जब किया जाता है, तो उस वक्त हमारे नफ्स के अंदर ज़रा सी चुस्ती और हैजान पैदा होता है, लेकिन जब नशे का असर ख़त्म होता है तो हमारा कुलूब भी माउफ हो जाता है, हमारे दिल की हरकत उससे माउफ हो जाती है, हमारे दिमाग की ताकत साइल होने लगती है, याददाश्त कमज़ोर होने लगती है, आँखों की बीनाई कमज़ोर हो जाती है। कैंसर की बीमारी, किस्म हाँ किस्म की बीमारी, और एक तबीब ने तो यहाँ तक के कह दिया है कि जो शराब नोशी का आदि होगा तो 60 साल की उम्र में पहुँचने पर जो इंसान की कैफियत होती है वो 40 साल पे पहुँचने पर हो जाएगी, बुढ़ापा जल्दी आ जाएगा। इसलिए आज चाहिए कि हम अपने आप को भी नशे से रोकें और हमारी औलाद और जो वालिदैन यहाँ पर मौजूद है वो अपनी औलाद को शराब नोशी और ऐसी दवाएं जो नशा आवर होती है उनसे रोके। वरना तो याद रखना, ये कल को आपको बाप कहने के लायक नहीं, कल आप इनको बेटा नहीं कह सकोगे, कल वो आपको बाप नहीं कहेगी, आप उनको बेटा नहीं कहोगे। शराब नोशी के अंदर अगर वो आगे बढ़ते हुए चले गए तो आपको भी मार मार के घर से बाहर निकाल देंगे। माल तो माल जाता है, जान तक के चले जाती है, बस अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमारे इस मुआशरे की हिफाजत फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।